बुलंदाबाद से अल्लाह जल के साथ अपने इमाम जमाना को अपनी वफा का यकीन दिलाए, हाथ बुलंद करके अल्लाह जल के साथ या इमाम अल मुंतकी अल्लाह जल अल्लाह जल जो माने उसका वारिस, जो ना माने उसका
کو گواہ ہے جس کا کائنات میں کوئی بھی نہیں اس کا اپنے نانا کی خوبصورت کائنات کے واحد بلا فصل کا اس دور میں بلا فصل واپس کیا ریحانوں کی دستار کا عقل ہوتا ہوا ہے کربلا کا وارث، عزمین کا وارث، نجف کا وارث، سامرا کا وارث، کعبے کا وارث، زمزم کا وارث، صفا و مروہ کا وارث، سلطان زمین و زمن، مرکز و محور کائنات، امام بسم اللہ الرحمن الرحیم اپنی زبانوں کو معطر کرو پاک درود کے ساتھ بیٹے کا مذہب ایمان کا تذکرہ سن رہے ہیں امید ہے معرفت کے موتی سنبھالو چار دشوں سے آواز کرنے لگا ہوں پہنچا ایسا جیسے چراغ سے چراغ جاتا ہے شاید آپ لوگوں میں سے چند بندوں نے مجھے انگلینڈ میں ہدایت ٹی وی اینڈ ویب ٹی وی سے دیکھا ہوگا میرے لیکچرز میرے خطابات امام زمان علیہ السلام پہ پوری دنیا پہ ان کی توفیق سے چلتے ہیں ریت امت سرکار کی سفر کر رہی ہے خوبصورت سفر مگر اس کو اور چار چاند لگانے کے لیے میں سیدہ کے چاند کا تذکرہ دے کے آیا ہوں عرض کر رہا ہوں سجا کے لایا ہے بیٹے کو پہلے ہوئے قربانی چھوٹی بات نہیں ہے میں پوری کربلا چار لفظوں میں بند کرنے لگا چار مصروں میں بند کر لگا ہوں سجا کے لایا ہے بیٹے کو پہلے حر قربان کی اس اگلی بات کو سننے سے پہلے ایک واضح نصیب رکھ لیں زمین اور آسمان کا فرق ہے محبت اور مودت میں محبت کہیں نہ کہیں صلہ مانگتی ہے ایک ہاتھ ہو ایک ہاتھ ہو میں تم سے پیار کرتا ہوں تم مجھے کیا دو گے یہ فرما رہے تھے سنگ آج ایک ایک کتاب ہے کوئی بھی اس میں کوئی شک نہیں میرے بہت کتاب ہے آپ کے پورے سندھ میں سرکار کی توفیق سے میں نے جانا ہے سرکار کی ہدایت اور عطا سے پہنچنا ہے لیکن ایک ہی کتاب انشاءاللہ یہ اگر ذہن نشین رہا تو بہت چہر کتاب پہ بھاری رہے گا محبت کہیں نہ کہیں صلہ مانگتی کہیں نہ کہیں جتنی بڑی محبت ہو بندہ جتنا خلوص بننا چاہے کہیں نہ کہیں ذہن کے گوشے میں صلہ چھپا ہوتا ہے ملے گا کیا نتیجہ کیا ہوگا زمین اور آسمان کا فرق ہے محبت اور مودت میں محبت صلہ مانگتی ہے مودت قربانی مانگتی ہے مہربانی سلام ہے کیا بات ہے کیا بات ہے سلام محبت کہیں نہ کہیں نتیجہ مانگتی ہے ملے گا کیا ریزلٹ کیا محبت قربانی قربانی مانگتی ہے محبت کہتی ہے کرتے جاؤ کرتے جاؤ کرتے جاؤ کرتے جاؤ یہ نہیں دیکھنا ملے گا کیا ہے کیونکہ جس کے ساتھ تم دو رویہ رکھ رہے ہو یہ تم احسان نہیں کر رہے کہ اس کا تم پہ احسان ہے کہ اس نے تمہیں اپنی محبت کے قابل رکھا ہے رہیے گا عرفان کے موتی آپ کی جھولیوں میں ڈال کے جاؤں گا محبت کہیں نہ کہیں مزاجن عادتن طبیعتن کچھ نہ کچھ دے کے لینا چاہتا ہے مبادت کہتی ہے بابا نہیں مبادت کہتی ہے اچھا نماز سے بندے کو اگر محبت ہو تو مزاج اور ہوتا ہے اگر نماز سے مبادت ہو تو مزاج اور ہوتا ہے نماز محبت ہو دیکھیں میں زمین اسمان کا فرق آپ کو سامنے لگا نماز سے محبت ہو پھر بندہ رکھتوں میں نہیں بھولتا ہائے ہائے ہائے
रकत तो मैं नहीं खोलता, सब तो मैं नहीं खोलता, दो की बजाय तीन कर गए, चार कर गए। नमाज के बाद अल्लाह को ये नहीं कहता, अल्लाह मैं तेरे लिए मसल्ले पे बैठा हूँ, अब मुझे तो देखना क्या। अगर नमाज से मोहब्बत हो, अल्लाह मसल्ले पे बैठ के कहते हैं, अल्लाह तूने मुझे अपने आप से बातें करने के काबिल बनाया, तेरा तो शुक्र गुजार है, तूने मुझ जैसे को अपने साथ बातें करने के काबिल बनाया। मत मुझे नहीं गया, दो चार नमीनी जुमले हैं, मैं फिर आके सबक करूंगा। अगर आई मजल से अल्लाह मोहब्बत और मोहब्बत पर फर्क है। मोहब्बत कहती है, भाई मैं काले कपड़े पहन के आ गया, अपना टाइम निकाल के आया हूँ जिक्र हुसैन के, भाई मैंने बड़ा काम किया, उसमें कोई शक नहीं, छोटा काम नहीं, गैरों से तो बहुत बड़ा काम है, छोटा काम थोड़ा है, गैर पड़े सो रहे हैं, इसको इंतजाम से खावे भर गोश की नींद में आराम, चार मुहर्रम की रात बैठ के इधर जिक्र हुसैन सुन रहे, फर्क तो है ना, फर्क तो है ना, गैरों से बहुत अच्छे हैं। लेकिन मोहब्बत कहती है, भाई चलो हुसैन के जिक्र में जाके सरकार के फजाइल सुनो, सरकार के मसाइब सुनो, मसाइब और फजाइल सुनने के बाद इमाम को जन्नत की रिक्वेस्ट करो, रोना रुलाना शक्ल बनाना जन्नत है, सरकार से जन्नत मांगना। बबलू वाले जुमला जाए कि आपने मुझे लाहौर जाते हुए बड़ी तकलीफ होगी, मैं बबलू गया, बबलू के आशिकों ने मेरा शेर बबलू बैठे थे उन्होंने मेरा जुमला ज्यादा कर दिया। और मोहब्बत कहती है इमाम को रोक कर इमाम से जन्नत मांग के घर जाना। मोहब्बत कहती है कमले जन्नत न मांगना, कमले कमले जन्नत न मांगना, जन्नत को मांग के कदमों तले मिल जाती है, हुसैन से तो वो मांगो जो मुकद्दर में नहीं। क्या बात है, सलाम करो, बहुत शुक्रिया, क्या कमाल है। मेहरबानी जनाब, आप जी हो, क्या बात है आपकी, मोहब्बत करके मेहरबानी, शुक्रिया शुक्रिया मेरे इमाम के लिए, बिस्मिल्लाह सलामत रहो, अल्लाह आबाद रखे, खुश रहो। तो जो है जी मोहब्बत कहती है जा हुसैन की मजलिस में, इमाम से जन्नत मांग के आ। मोहब्बत कहती है जन्नत का तालिब ना बन, सलमान को तुमने नहीं देखा, क्या मौला ने सलमान के बारे में नहीं फरमाया था सलमान जन्नत का तालिब नहीं, जन्नत सलमान की तालिब है। भाई क्या जन्नत में बैठ के तू जन्नत मांग पाएगा, इससे बड़ी जन्नत क्या, तू ऐसा बन जा जन्नत तेरी मुश्ताक। अगर बंदा विलायत पे कायम हो, मोहब्बत की अल्लाह के लिए, मैं तेरा भाई बना अल्लाह के लिए, मैं तुझसे खलूस करता हूँ अल्लाह के लिए, मैं तुझसे वादा करता हूँ अल्लाह के लिए, मैं वादा करता हूँ अल्लाह को गवाह बनाकर, फरिश्तों को गवाह बनाकर, नबियों को गवाह बनाकर, रसूलों को गवाह, 18 ज़िलहज बकरीद के दिन का हुक्म है, फरिश्तों को गवाह बनाकर, रसूलों को गवाह बनाकर, यहाँ कौम को तोड़ रहे हैं, असद को खाली जोड़ने निकला है, अल्लाह कर रहे हैं ये कौम जुड़ जाते, खुदा की कसम 18 ज़िलहज बकरीद के दिन का हुक्म है, मोमिन मोमिन के हाथ के दाएं हाथ में हाथ रख के कहे अगर अल्लाह ने गवाह बना तो अल्लाह को, अल्लाह के रसूलों को, अल्लाह की किताबों को, अल्लाह के फरिश्तों को, अल्लाह के मलाइका को गवाह बना के कह दो, अगर अल्लाह ने मुझे बहिश्त भेजा जब तक तू मेरे साथ। अल्लाह अकबर, यहाँ तो कहते हैं तेरा अकीदा ऐसा नहीं तो फारे है, तेरा अकीदा ऐसा नहीं तो फारे है, यहाँ हुक्म है मोमिन जन्नत में ही नहीं जाएगा। अल्लाह अकबर, ये है विलायत मोहब्बत का कमाल, सबको साथ लेके चल, कमजोर भी होते हैं, अभी भी नहीं कर पाया, दस्तरखाने नहीं बिछता था, सलमान का दर्जा ईमान का दसवां था, अबूजर का दसवां नहीं था, अबूजर का कम था, मौला खुद फरमाते हैं
मुजर को पता चल गया ना सलमान किस मयाद पे खा रहा था। वाह वाह वाह, सलमान बिस्तर था, सलमान भी रोटी खाता था, मुजर भी लंगर खाता था, इकट्ठे बैठ के मित्र देखना नहीं, इकट्ठे बैठ के लंगर खाते थे। ये बहुत बड़ा इत्तेहाद है, इत्तेहाद बैनुल मोमिनीन का बहुत बड़ा जुमला है, सहना कीजिएगा। इकट्ठे बैठ के अली के दस्तरखान पे रोटी खाते थे। सलमान जानता था अबूजर का मिजाज काम है, अबूजर का अकीदा काम है, मगर फिर भी कभी सलमान ने ये नहीं कहा क्योंकि सलमान को पता था घड़े में जितना जर्फ होता है उतना पानी आता है, नहर पर जितना जर्फ होता है नहर जितना पानी आता है, समुंदर पर जितना जर्फ होता है उतना पानी आता है। अली को छोटा थोड़ा है, अली तो बोला है जो अल्लाह से गुनाह करके आले मोहम्मद का वास्ता देके माफिया मांगता फिर। बातें मैंने कहा थोड़ी सी मुख्तलिफ हैं, थोड़ी सी सख्त हैं। वो नहीं होता जो उल्टे काम करके अल्लाह को आले मोहम्मद का वास्ता देके माफिया मांगता। मोमिन मुहिब विलायती वो होता है जो आला काम करके उसका शुक्र अदा करता है, जिसको जिंदगी में शुक्र से भी फुर्सत ना मिले, जो उठे भी मालिक तेरा शुक्र, बैठे भी मालिक तेरा शुक्र, सोए भी मालिक तेरा शुक्र, लेटे भी मालिक तेरा शुक्र। तेरे थोड़े साथ हैं, तेरे थोड़े साथ हैं, तूने मुझे वो इमाम अता किए, तूने मुझे वो इमाम अता किए, वो करीम अता किए, वो शहनशाह अता किए, शहनशाह मुझे शहनशाह अता किए, वो शाही खानदान अता किया जो वजह तकनीक कायनात है। तूने बच्चे से दिल में उनकी मोहब्बत भर दिया, मैं तेरा शुक्र गुजार हूं। नहीं मैं आज का हुआ आपके छठे बादशाह इमाम जाफर सादिक के सरकार का दौर है। देखना मित्र सरकार का दौर है। एक बार या अल्लाह रसूल अल्लाह मेरा सलाम सरकार ने फरमाया कि सलाम कैसे आना हुआ सरकार वो देखे ना आपके दुश्मन का घर वो उसके पास इतनी इतने जानवर इतने ऊंट इतनी कनीजे इतने गुलाम इतना माल सरकार एक वक्त खाने को है एक वक्त जमाई लेना भी आपके हाथ में है। थोड़े समय और जाते हैं कल परसों तो भी याद रहेंगे मेरी बात है। हाँ ये मेरे लॉस मार्फत के मोती हैं समेटने की कोशिश करें। सरकार वो दुश्मन है इतना कुछ मैं आपको चाहने वाला हूँ। एक वक्त रोटी है एक वक्त है, जब दूसरी दफा कहा उस पर आ गया, तीसरी दफा कहा सब जानते थे ये क्यों कहे। वो इमाम मुबीन नहीं जो लोगों के दिलों को ना जानते, जानते थे इमाम मौला जानते थे शहंशाह जानते थे ये कहना क्या चाहता है। इसने जब तीसरी दफा कहा ना मौला वो दुश्मन का घर उसके पास इतना माल इतनी कनी से इतने ऊन इतने जानवर इतना माल मुस्करा के फरमाते तो बार बार कह रहे सौदा कर लेते हैं मौला मैं समझा नहीं था मैं उसके पास जो कुछ है वो तुझे देते हैं तेरे दिल में हम रहते हैं वहां से से दुआ करने लगा हूँ। अल्लाह अकबर सदियां हो गई मेरा मौला
मेरा मौला सदियां हो गई तेरा जिक्र सुनते सुनते, अब इंसान फरमा इस हुसैनियत को भिखारी नहीं सिपाही अता, जो सर को हाथ पे लेके चले वो राही दे दे, जो सर को हाथ पे लेके चले वो राही दे दे, हुसैनियत को भिखारी नहीं सिपाही दे दे। जो कुछ है तुझे देते क्या नहीं, हाँ का ये सौदा मंजूर नहीं, फरमाते पर तुझे वो मंजूर नहीं तो हमें ये मंजूर नहीं, तो हमारी रजा पे राजी ना, हम जानते हैं तुझे किस हाल में रखना है, फरमाते हैं मोमिन वो होता है, क्या बात है, बहुत शुक्रिया, हम जानते हैं तुझे किस हाल में रखना है, किस हाल में रखना है, हम बेहतर जानते हैं तुझे किस हाल में रखना है, तुझे चाहिए तू शुक्र कर, तू अल्लाह की रजा पे राजी रहे, फायदा है मौला, फायदा क्या होगा, फरमाया अगर तू हमसे वो मांगता है जो तू नहीं चाहता फिर हिसाब खुद अल्लाह को देना, अगर तू वो चाहता है जो हम चाहते हैं फिर हिसाब जाने अल्लाह, मोहब्बत करने वाला बस मैं बात समझ बात कभी ना होता है, मोहब्बत करने वाला मेहरबानी है, बहुत शुक्रिया, नहीं इनका टाइम है आपके मैदान में लेकिन दूसरे अंदाज का एक मंजिल और बड़ा, मोहब्बत मोहब करता है, मवद्दत किया करता है, सोचिएगा जरूर, मोहब्बत मोहब करता है, मवद्दत किया करता है, यार में आम का दौर है, बहुत बड़ा तबीज वाक्या हुआ, वाक्य के बाद सरकार सवाल करके कहते हैं बंदा खुदा बता मोहब्बत शिया में फर्क क्या है, हाथ हम प्यास करते हैं आका आप ये सहन फरमाइए, मोहम्मद के बेटे आप ही करम फरमाइए, आप ही शफकत फरमाइए, मुझे नहीं अंदाजा बहुत बड़े समंदर को कूजे में बंद करके आपके ग्यारह इमाम फरमाते हैं मोहब्बत वो होता है जो हमें चाहता हो, मोहब्बत वो होता है जो हमें चाहता हो, शिया वो होता है जिसे हम चाहते हैं, तो जानते ही नहीं मुबद्दत होती क्या है,
मैं दुआ मांग लेता, कितना सा जी लेता, 50 साल और जी लेता, 100 साल और जी लेता, यहाँ भी यही है। ये क्या बात है, उनका कोई सवाल है, क्या कमाल है, मोहब्बत और होती है, मोहब्बत और होती है, एक एक आशिक से मोहब्बत का हक अदा करके दिखा दी। सुलेमान ने मोहम्मद से लेकर अम्मा रिया से कहा, एक एक आशिक ने हक के मोहब्बत अदा किया, क्या खूबसूरत। कई दफा मासूम ने फरमाया, सलमान कदमों में हाथ रख के सलमान कहते हैं, जिसको आप जैसा मौला मिल जाए। सौदा कर लेते ना, मौला ने फरमाया मुझे छोड़ दो, जन्नत छुट्टी भी दे रहे थे, जन्नत भी दे रहे थे, छुट्टी भी दे रहे थे, जन्नत भी दे रहे थे। जमाई लेने वाले पर मेहरबानी करना, थोड़ा सा टाइम मुझे और देना, बस मैं छोड़ने लगा हूँ। मेहरबानी यार, इतनी देर में बार बार आपकी तारीफ कर रहा हूँ, तो करना जो मुझे कीमती है, छुट्टी कर रही थी। कायनात में वाहिद है सिपा सालार हुसैन, दुनिया के सिपा सालार फौजे बुलाते हैं, हुसैन छुट्टी देते हैं। मोहम्मद को क्या मुंह दिखाई वाले का दिल बड़ा नरम। आपको पता है 4000 फरिश्ते, वैसे बड़ी बड़ी मखलूक आई थी करबला 10 मुहर्रम को, हुसैन को लबैक कहने, लबैक या हुसैन कहने, बड़ी दुनिया आई थी, सबको सरकार ने ये कहकर वापस कर दिया, तुम मेरे मकसद से आसना है, तुम्हें मेरे मकसद का अंदाजा ही नहीं, तुम्हें मेरे मकसद का पता ही नहीं, छुट्टी छुट्टी सरकार ने। मासूम फरमाते 4000 फरिश्ते ऐसे थे जिन्होंने इमाम मज़लूम की खिदमत में अर्ज किया, मौला हमने नहीं जाना वापस, हम जाने के लिए नहीं आए, मौला हमने ड्यूटी कर ली है। मौला बताते हैं ड्यूटी करनी है, खड़े हो जाओ मेरी गुंबद पर, एक ही दुआ पढ़ो, या रब्बल हुसैन बेहद के हुसैन, जिस पे सदर हुसैन पे जरूर हुज्जत कायम, करवाओ तर्जुमा, खुदा जानता है तर्जुमा करते हैं जिगर टूटता है, आए हुसैन के रब, हुसैन के सदके में हुसैन के जख्मी जिगर को ठंडा कर दे जहूर माती के साथ। आपने हाय की है जुमला दिल लगा और माँ किताबे मकातब के लिखते लिखते एक जुमले पे नौ अड़ गए, कहते हैं जितने कुरान के लफ्ज हैं इतने हुसैन के जिस्म का जख्म है। जितने कुरान के लफ्ज हैं झलक पड़ी, रोते भी आओ इन मजलूमों के वारिस को भी रोते आओ, अल्लाह करे इन मजलूमों का वारिस आ के उम्मत से पूछे मेरे घर वालों का कसूर क्या है।
दोनों हरम को पहुंचे ना कर रहा। लिखा है तारीख में, मैं नहीं कहता दिल दुखे तो आदत में माफ कर, ना माफी की जरूरत नहीं है, दिल दुखे तो आता जाता है। दिल की गहराई से पुकार करो मौला, सदियां हो गई अकेला पर्दा है बत में फूल रोता है मौला, हम अपने आप पे अफसोस करते हैं, हमने कभी तुझे पूछा नहीं दिया। मौला तो वारिस है करबला का, मौला तो वारिस है जज्दना का, मौला तो वारिस है अलम का, मौला तो वारिस है झूले का, मौला कभी तुझे पूछा नहीं दिया। तुझे अलीसगर का पूछा, तुझे अली अकबर का पूछा, तुझे कासिम का पूछा, तुझे गाजी अब्बास के जीन छोड़ने का पूछा, आपने कभी पूछा नहीं दिया। हमेशा मशरिक का रिवाज है पूछा वारिस को दिया जाता है, मौला हम शर्मिंदा हैं तुझे पूछा नहीं दे सके, किसी ने समझाया नहीं, हमने गौर नहीं किया। हमेशा करबला का हर पूछा वारिस को जाता है, खून रोता है किसी घोड़े ने भी कदम नहीं उठाया, किसी घोड़े ने कदम नहीं उठाया। इमाम जानते थे, फरमाते हैं घोड़ा कदम नहीं उठाता, मशवरा देते हैं दूसरा कदम, दूसरा बदला, तीसरा बदला, तीसरा बदला, चौथा बदला, चौथा बदला, किसी रहबार ने कदम नहीं उठाया। इमाम फरमाते हैं ये यहाँ की मट्टी उठा के दो, किसी ने मट्टी उठा के दी, इमाम ने जेब से मट्टी निकाली, दोनों मट्टियाँ सोन के कहते हैं, दोनों में हमारे फोन के कुछ बोल, यही वो जगह है जो हमारी कत्ल का है। मुलाकात करने के बाद सरकार को कहते हैं अगर इजाजत हो आपकी, हमारी औरतें मुस्कुराहट का, हमें पता चला है पता नहीं क्या मजबूरी बन गई, मोहम्मद की बेटियां भी साथ आई, हमारे मुस्कुराहट करना चाहते हैं, अगर आपकी इजाजत हो तो हम अपने मुस्कुराहट करें। इमाम फरमाते ठीक है शाम को भेज दो, या शाम हुई पहुंच गई मस्तुरात, मस्तुरात को इमाम ने मजलूम हुक्म फरमाते हैं अंदर खेमे में चली गया, छोटे छोटे बच्चों को लेकर इमाम बैठ गए रेत पे, मजलूम बैठ गए छोटे छोटे बच्चों को, फरमाते हैं बच्चों जानते हो मैं कौन हूं? बच्चों ने कहा नहीं, रो के कहते हैं बच्चों मैं जिनका कलमा पढ़ते हो मैं उसका नवासा हूं, मैं तुम्हारा इमाम जमाना हूं। यही जगह होगी जहाँ तुम बैठे आ जाना, लक्ष्मी आना शाम के टाइम आना, पिछले बच्चों जब आना ना यहाँ अपने पल्लों में रेत डालना, हम यही मिलेंगे इस कैफियत में नहीं मिलेंगे, किसी का बाजू होगा, किसी का क्या जिसम का हिस्सा होगा, हम पिछली उदासों की सूरत में इस करबला के मैदान में लेंगे, हम यही तुम्हें मिलेंगे। बच्चों खेलते खेलते आना रेत झोलियों में लेकर, जहाँ हम मिल जाए ना वहाँ रेत फेंक देना, तुम्हारा खेल भी हो जाएगा, हमारा दफन भी हो जाएगा। बच्चों को देख के फरमाते हैं बनी सब के बच्चों खेलते रहना, मैं तुम्हें नाम नहीं बता रहा, खेलते रहना,
बस खेल यही खेलना अपने पल्लू में रिंदाना, हम तुम्हें मिलेंगे, कहीं मेरा अकबर होगा, कहीं मेरा कासिम होगा, कहीं मेरा गाजी अब्बास होगा, कहीं कहीं हम होंगे, हम सभी करोगे बच्चों, खेलते खेलते रेत डालते जाना, तुम्हारी खेल भी हो जाएगी, हमारा दफन भी हो जाएगा। जिसे दुआई अहद कहते हैं, जिसके बारे में छठे इमाम का फरमान है, जो नमाज सुबह के बाद दुआई अहद की तिलावत करेगा या करेगी, मैं वादा करता हूँ वो बंदा या बंदी तिलावत करते करते मर भी गए, मेरा कायम उसकी सब्र पे रखे रहेगा, उठ मैं वो हम पानी को देके जाएंगे, आप बचवाना तोड़िएगा, पढ़ने वाले ने पढ़ना है, वो तोहफा है आपके लिए, परेशान नहीं होना कि भी वो होगा तो हम छपवा के पाटनी पड़ेगी, ये मौजा नहीं, इससे मौजा होगा, ये हुक्म है कि मोमिन कहीं नहीं तलाश होती, घर में लगा देते हैं, पढ़ते रहना और कोशिश करना तर्जुमे के साथ पढ़ना, अल्लाह।